बकरियाँ माशाल्लाह दो दांत है और एक खीरा है माशाल्लाह। ये आप चेक करें और भारी है और माशाल्लाह वज़नी भी है और बिल्कुल प्योर चीज़ें ये आप चेक कर सकते हैं। ये 2 दांत हैं और लास्ट वाला खीरा है माशाल्लाह। जिस भाई को चाहिए तो इंशाल्लाह जो पहले रब्ता करेगा उसके साथ इनका सौदा करेंगे। 3 खस्सी हैं माशाल्लाह, बिल्कुल प्योर खस्सी हैं। वज़न तकरीबन 1.5 मन है। ये चीज़ें आप देखें और ये देखें आप पेट इनके। ये चीज़ें आप चेक कर सकते हैं।